जब आप सो रहे होते हैं तो आपके गले की मांसपेशी इतनी शिथिल हो जाती है कि जब आप सांस लेते हैं और छोड़ते हैं तो यह आपके वायुमार्ग को संकीर्ण कर देती है। हवा आपके संकुचित गले से नीचे जाने के लिए संघर्ष करती है। जब आपका शरीर हवा को नीचे धकेलता है तो यह आपके गले में शिथिल ऊतकों को कंपन करता है, जिससे परिचित के गले से खर्राटों की ध्वनि उत्पन्न होती है और वैसे खर्राटे हानिरहित होते हैं। लेकिन तीव्र खर्राटे मारना ऑक्सीजन की कमी का संकेत भी हो सकते हैं।